नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो स्वागत आहे सर्वांचं आपल्या युट्यूब चॅनलवर मित्रांनो आजच्या या व्हिडिओमध्ये आपण सीटीटी दोन हजार सव्वीस यामध्ये बघा आज आठ फेब्रुवारी दोन हजार सव्वीस रोजी झाला आजचा जो पेपर आहे तर आजच्या पेपरचं आपण या ठिकाणी प्रश्नपत्रिकेचं विश्लेषण या ठिकाणी बघणार आहोत याचे उत्तर सूची आपण okay? या ठिकाणी अभ्यासणार आहोत ओके बघा या ठिकाणी विद्यार्थी मित्र एक महत्वपूर्ण म्हणजे बरेच प्रश्न जे आहेत हे रिपीट झाले आहेत ओके okay? परीक्षेमध्ये बरेच प्रश्न जे आहेत हे रिपीट झालेले आपल्याला दिसून येत आहेत आता ते प्रश्न कोणते प्रश्न कसे होते हे सर्व आपण या ठिकाणी समजून घेऊया ओके चला आता मी व्हिडिओला सुरुवात करूया बघा या ठिकाणी पहिला बघा या ठिकाणी काय विद्यार्थी मित्र मानसशास्त्र या घटक आहे ओके बाल विकास व शिक्षाशास्त्र हा पॉईंट या ठिकाणी अभ्यासूया बघा प्रश्न संख्या एकशे तीस तक उत्तर देणे लिए सही और सबसे उपयुक्त विकल्प को चुनिए ओके okay, बघा प्रश्न पहिला बघा या ठिकाणी एक समावेशी कक्षा मे अनुकूलन किसमे किया जात आहे आता हा प्रश्न विद्यार्थी मित्र रिपीट झालेला आहे आपण यापूर्वी मानसशास्त्राचं एक सेशन घेतलेलं आहे ओके एक सेशन घेतलेला आहे ज्यामध्ये आपण दोन हजार चोवीस ची प्रश्नपत्रिका बघितली होती त्यामध्ये हा प्रश्न रिपीट आलेला आहे विद्यार्थी मित्र ओके okay? बघा सर्व समावेशी कक्षेबद्दल याच्यामध्ये बघा काय असतं अधिगम के लक्ष मे शिक्षण अधिगम की रणनीती में मूल्यांकन मे और सहायता के प्रावधान मे हे सगळं त्यामध्ये येत असतं ओके हे सर्वच घटक जे आहेत हे त्यामध्ये येतात आणि त्यामुळे ऑप्शन नंबर ए बी सी डी ई ऑप्शन नंबर तीन हे आपल्या प्रश्नाचं या ठिकाणी योग्य असं उत्तर असणार आहे ओके पहा विद्यार्थी मित्र या ठिकाणी पर्याय क्रमांक तीन हे आपल्या प्रश्नाचं योग्य असं उत्तर आहे यानंतर पुढील प्रश्न बघा विच ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट कम अंडर द कॅटेगरी ऑफ सेन्सरी इम्प्रुव्हमेंट्स ओके इम्पेअरमेंट बघा या ठिकाणी निम्नलिखित में से कौन सी अक्षमता संवेदी बाधिता के अंतर्गत नहीं आती ओके बगा इसमें दृष्टि की आंशिक हानि आती है श्रवन की कठिनाई में आता है रंग काठिन आती है रंग दृष्टिहीनता जो है यह तीनों ही आती है ओके डिस्ग्राफिया इसमें यह तीनों ही आती है खाली उल्लेखन वैकल्य नहीं आता इसलिए ऑप्शन नंबर एक या प्रश्न योग्य से उत्तर आए ओके एक लेखन वैकल्य प्रश्न से योग्य से उत्तर आंतर पुढ़ प्रश्न घेऊया बगा अकॉर्डिंग ट जिन पियाजे जीन पियाजे के अनुसार संजनात्मक विकास ओके विकास क्या है भाषा क्षमताओं के विकास पर निर्भर करता है ओके नहीं भाषा क्षमताओं के विकास पर नहीं सांस्कृतिक उपकरणों का उपयोग करने की योग्यता प्राप्त करने की प्रक्रिया है? ये भी नहीं किसी के स्कीमा को बदलकर पर्यावरण के अनुकूल प्रक्रिया करता है यह सबसे सही विकल्प है ऑप्शन नंबर तीन अपने प्रश्न योग्य उत्तर है यानंतर पुढील प्रश्न बघा विद्यार्थी मित्र पुढचा प्रश्न काय नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी एनईपी दोन हजार वीस ओके या ठिकाणी बघा राष्ट्रीय शिक्षण नीती एनईपी 2020 हजार वीस आकलन में क्या बदलाव करण्याची शिफारस करती है आता हा प्रश्न आय एम पी मी का म्हटलो तुम्हाला कारण की हा प्रश्न देखील रिपीट आहे ओके आपण एक स्पेशल सेशन घेतलेला आहे एनईपी दोन हजार वीस असं म्हणून त्या ठिकाणी स्पेशल सेशन ज्यामध्ये आपण एकूण पन्नास प्रश्न घेतले होते त्यामधून हा प्रश्न या ठिकाणी आलेला आहे विद्यार्थी मित्रों ओके बगा क्या मैं बदलाव करने की सिफारिश करती है तो इसमें जो है आकलन के योगात्मक रूप में क्रिया क्रियान्वित करने की स्वमूल्यांकन और सहकर्मी मूल्यांकन को शामिल करने की बुद्धि की एकात्मता धारणा को लागू करने की और छात्रों के सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ का अवमूल्यन करने की देखिए एनईपी 2020 में आकलन का जो बदलाव करने की जो क्षमता है किसमें है तो उसमें क्या होता है कि छात्रों के सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ को अवमूल्यन करने की ऑप्शन नंबर चार इस सवाल का सही जवाब है तो प्रश्न होगा नई जानकारी सीखते समय बच्चों के लिए यह सुनिश्चित करने के लिए कि वे विषय वस्तु को समझते हैं निम्नलिखित में से कौन सी सहायक रणनीति है ओके जानकारी को बार बार फिर से पढ़ना यह सही है प्रश्न पूछना और स्पष्टीकरण मांगना यह भी सही है समझने का नाटक करना गलत नाटक नहीं करना चाहिए अपरिचित शब्द केले आपण अर्थ बताना ये बी नाही होगा यानी खाली ए और बी ऑप्शन नंबर चार ए और B, इस सवाल का सही जवाब रहेगा ओके ए आणि बी या प्रश्नाचं योग्य उत्तर आहे विद्यार्थी मित्र व्हिडिओला सर्वांनी लाईक करायचं आहे आणि महत्वपूर्ण म्हणजे जर तुम्ही टीईटी दोन हजार सव्वीस ची तयारी करत असाल तर ची तयारी करण्याकरता ओके टीईटी करता, टी -टी करता सर्वांनी आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करायचं आहे कारण आपण आता उद्यापासून आपल्या चॅनलवरती टीईटी संदर्भात विशेष क्लास सुरू करणार आहोत ओके चला यानंतर पुढचा प्रश्न घेऊया बघा आता हा प्रश्न मी तुम्हाला यापूर्वीच्या आपल्या सेशन मध्ये सांगले होते की आपल्याला तीसच्या जवळपास प्रश्न हे या टॉपिक वर आपल्याला बघायला मिळतील ओके अभिकथन आणि कारणावरती पहा या ठिकाणी काय आहे अभिकथन एक काय म्हणतो यदि बच्चो के शारीरिक विकास में देरी होती है तो उनका सामाजिक और भावनात्मक विकास प्रभावित होताय ओके बच्चों के विकास में ओके पहा या ठिकाणी येस सही ओके सही है अगर शारीरिक विकास में देरी हो गई तो सामाजिक और भावनात्मक विकास में प्रभावित होता है उसको फर्क पड़ता है चौथी फरक पड़तों बच्चों के विकास में विकासात्मक निरंतरता होती है बरबर है एन ही सही है ए आर दोन सही है ए आर जी है एग्य व्याख्या करते और आर दोनों सही और ए आर की सही व्याख्या करता है प्रश्न च योग्य उत्तर यह प्रश्न घेव प्रश्न बढ़ा विद्या मित्रों का बघा परत अभिकथन आणि कारणावरती आहे ओके अभिकथन एक काय म्हणतोय कहाणी और किताबो मे पुरुष पात्रो कोर ताकतवर साहसी के रूप में प्रस्तुत किया जाता है जबकि महिला को स्नेही संवेदनशील के रूप में दिखाया जाता है सही है ओके हे सही आहे बघा कहाण्यामध्ये जे असतं पुरुष पात्र जे असतं हे नेहमी ताकदवर साहसी असं दाखवलं जातं आणि जे महिलाचं पात्र असतं ना हे दयाळू स्नेही आणि संवेदनशील दाखवलेलं असतं ओके स्कूल और पाठ्यचार्य के जेंडर भूमिका पहचान को प्रभावित करते हैं क्योंकि द्वितीय समाजीकरण के शक्तिशाली माध्यम है ओके बताइए बरबर है ए और बी ओके ए और आर दोनों सही है और ए आर की सही व्याख्या है ए आर की सही व्याख्या है आर ए की नहीं ए आर की सही व्याख्या है ऑप्शन नंबर चार A और आर दोनों सही और ए आर की सही व्याख्या करता है प्रश्न च योग्य उत्तर पूछा प्रश्न घेल प्रश्न ब टीचर शुड क्रिएट अ क्लासरूम कल्चर वे स्टूडेंट मोटिवेशन टू लर्न इन प्राइमरी शिक्षक को ऐसी कक्षा का वातावरण निर्माण करना चाहिए जहाँ छात्रों को सीखने की अभिप्रेरणा मुख्य रूप से किस पर केंद्रित होके okay? एक दूसरे के साथ प्रतिपर्धा करने में नहीं होनी चाहिए सीखने की प्रक्रिया को समझने में और उसकी सराहना करने में ओके okay? इसमें होनी चाहिए सीखने की जो प्रक्रिया है उसको समझने में और उसकी सराहना करने में होनी चाहिए ऑप्शन नंबर दो इस सब सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर या योग्य दो उत्तर पुढचा प्रश्न घेऊया पुढील प्रश्न बघा परत बत आणि कारण आहे या ठिकाणी ओके बघा पठन वैकल्य ओके पठन वैकल्य से जूझ रहे बच्चों को ध्वनियात्मक प्रस्करण में परेशानी होती है जिससे शब्दों को डिसकोड करना मुश्किल होता है ओके डिकोड करना जो है मुश्किल हो जाता है ओके ये सही है सभी बच्चों को उनकी रुचि और क्षमता के क्षेत्रों में प्रोत्साहित किए जाने से ही लाभ होता है ये हंड्रेड परसेंट सही है और देखिए ए और आर दोनों सही है ए और आर दोनों सही है लेकिन दोनों का एक दूसरे के साथ कोई संबंध नहीं इसलिए ये व्याख्या सही नहीं करेगा ओके सही व्याख्या नहीं करेगा इसलिए ऑप्शन नंबर ए ए और आर दोनों सही लेकिन ए आर की सही व्याख्या नहीं करता यह अपने या प्रश्न का योग्य से उत्तर है यानंतर पुढील प्रश्न बघा विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन इफेक्टिव स्ट्रैटी फॉर प्रॉब्लम सॉल्विंग ओके निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की एक प्रभावी युक्ति नहीं है ओके? Okay? मग या समस्याओं को हल करने के लिए तार्किक तार्क शक्ति का प्रयोग आहे प्रासंगिक जानकारी को अनदेखा करना अनदेखा करावा लागेल का ओके okay? लागेल का त्यामुळे ऑप्शन नंबर दोन जानकारी को अनदेखा करना है। हे या ठिकाणी प्रभावी नसणार ओके ऑप्शन नंबर दोन हे या प्रश्नाचं योग्य उत्तर आहे यानंतर पुढचा प्रश्न बघा काय विद्यार्थी मित्र पुढील प्रश्न आपल्या स्क्रीनवरती आहे परत अभिकथन आणि कारण या ठिकाणी आहे बघा अभिकथन एक आहे या ठिकाणी मतभेदो के बारे में बात करते समय उन अभिव्यक्ति का उपयोग करना चाहिए जो व्यक्ति को आगे रखती है बजाय उनके अंतर को कैसे विकलांग छात्र के बजाय छात्र को जो विकलांग कहलाता है ओके विभिन्न आवश्यकता वाले शिक्षार्थियों के बारे में बात करते समय हम जिस भाषा का उपयोग करते हैं वह परिप्रेक्ष्य और दृष्टिकोण से दर्शाती है ओके दृष्टिकोण को दर्शाती है ए और आर जो है ये दोनों भी सही है ये दोनों ही बरोबर आए थे तो, ए आर ची सही व्याख्या है ओके ए जो है आर ची व्याख्या करते ऑप्शन नंबर चार ए और आर दोनों सही और ए आर की सही व्याख्या है प्रश्न लॉरेंस कोहलबर्ग के अनुसार बहुत छोटे बच्चों की नैतिक तर्क शक्ति किस नैतिकता के इर्द गिर्द घूमती है ओके जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं उनकी जो नैतिक तर्क शक्ति होती है ना वो किस नैतिकता के इर्द गिर्द म्हणजे आजूबाजू घुमती है देखभाल की नैतिकता दूसरों को परिक्षेत्र करने के लिए नैतिकता कानूनों की नैतिकता या फिर अहंकार की नैतिकता तो ऑप्शन नंबर चार अहंकार की नैतिकता ओके अहंकार की नैतिकता हे या प्रश्नाचं योग्य असं उत्तर असणार आहे ओके अहंकार की नैतिकता यानंतर पुढचा प्रश्न घेऊया सीखने के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है ओके विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट लर्निंग इज नॉट करेक्ट देखिए नई सीख वर्तमान समझ पर निर्भर करती है बरोबर है सामाजिक संपर्क सीखने में बाधा डालता है नहीं सामाजिक संपर्क सीखने में बाधा डालता है क्या नहीं डालता है मैं चुकी चाहिए आपको विचार लेकिन चुकी चुकी डेफिनेटली आपल्या प्रश्नाचं उत्तर तेच असणार आहे ओके सामाजिक संपर्क में बाधा है हे या प्रश्नाचं योग्य असं उत्तर असणार आहे विद्यार्थी मित्र जर तुम्ही अजूनही आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब केलं नसेल तर सर्वांनी चॅनलला सबस्क्राईब करायचं आहे ओके आगामी टीईटी -टी दोन हजार सव्वीस ची जर तुम्ही तयारी करत असाल तर तो टीईटी दोन हजार सव्वीस ची तयारी करण्याकरता तुम्ही आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करायचं आहे यापूर्वी आपण च्या सर्व प्रश्नपत्रिका त्याच्या नोट्स या सर्व आपण घेतलेल्या आहेत ओके त्या संदर्भात लेक्चर्स आपण आपल्या चॅनलवरती घेतलेले आहेत ते लेक्चर तुम्हाला बघता येणार आहेत आणि यापुढे होणारे लेक्चर देखील तुम्हाला पाहता येणार आहेत त्याकरता तुम्हाला करायचं काय तर चाईल्डला जे चॅप्टर चॅनलचं सबस्क्राईब बटन, सस्क्रावड बटन आहे सबस्क्राईब बटनला प्रेस करायचं आहे आणि साईडला असणार बेल आयकॉन देखील प्रेस करायचं आहे ओके चला यानंतर पुढचा प्रश्न घेऊया पुढील प्रश्न बघा विद्यार्थी मित्र काय परत अभिकथन आणि कारणावरती आधारित प्रश्न दिसतो माध्यमिक विद्यालयों के बच्चों को दैनिक साप्ताहिक आधार पर अपनी भावनाओं के बारे में लिखने और उन पर चिंतन करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए ओके ये अगली बराबर है भावनाओं को समझना एक साधनात्मक प्रक्रिया है जो कि सुसाधित करती है ये बराबर है एर दो ही बराबर है, है गलत वाल कटल गलतवाल कटल ओके सही या आता मैं ए और आर दोनों सही है और ए आर की सही व्याख्या करता है ऑप्शन नंबर चार है प्रश्न च योग्य उत्तर है ए आर की सही व्याख्या करता है पूछा प्रश्न बढ़ा संरचनावादी सिद्धांतकारों के अनुसार ओके संरचनावादी सिद्धांतकारों के अनुसार बच्चे तभी सीखते हैं जब बाहरी रूप से प्रेरित हो ओके नहीं बच्चे सबसे अच्छा तब सीखते हैं जब उनके सामने जानकारी अंतिम रूप से पूर्ण रूप में प्रस्तुत की जाती है ऑप्शन नंबर दोन या से योग्य से उत्तर ओके बाहर संरचनावादी सिद्धांतकारों के अनुसार बच्चे तभी अच्छा सीखते हैं जब उनके सामने जानकारी जो है अंतिम रूप से पूर्ण रूप में प्रस्तुत की जाती है तो पूछा प्रश्न प्रश्न बगा प्रभावी समस्या समाधान के लिए आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली दो प्रभावी रणनीतियां कौन सी है ओके दोनों प्रभावी रणनीतियां कौन सी है स्वा, स्वानुभावी और कार्यात्मक स्थिरता कलन विधि और अनुक्रिया समुच्चय स्वानुभाविक और अनुक्रिया समुच्चय स्नानुभाविक और कलन विधी ऑप्शन नंबर चार स्नानुभाविक और कलन विधी हे आपल्या प्रश्नाचं योग्य उत्तर असणार आहे ओके स्नानुभाविक और कलन विधी हे आपल्या प्रश्नाचं योग्य सुतर आहे विद्यार्थी मित्र यानंतर पुढचा प्रश्न घेऊया पुढील प्रश्न बघा आपल्या स्क्रीनवरती आहे अभिकथन ए आणि कारण ओके okay? परत बघा या ठिकाणी याच टाइपचे प्रश्न आपल्याला जम जम 5 सात प्रश्न हे फक्त मानसशास्त्रामध्ये दिसायला मिळतील ओके okay? बगा विविधता और समावेशन द्वारा शिक्षण और अधिगम में सुधार होता है विविधता और समावेशन द्वारा शिक्षण और अधिगमन में सुधार होता है विविध परिस्थितियों में संवाद ओके okay? बघा हे बरोबर ए बरोबर आहे अभिकथन बरोबर आहे विविध परिस्थितियों में संवाद में संलग्न होना बच्चों की समालोचनात्मक और रचनात्मक रूप से सोचने की क्षमता में बाधा डालता है ओके ये चुकीचा आहे ये चुकीचा आहे बाधा पडते का नाही ओके बाधा नाही डालता ये बडव आता है त्यामुळे फक्त ऑप्शन ए ही लेकिन आर जो है गलत है ऑप्शन नंबर दोन या प्रश्नाचे योग्य सूत्र आहे त्यानंतर पुढील प्रश्न बघा रैपिडिंग फ्रीज इन हाइट एंड वेट ड्यूरिंग बघा काय किशोरावस्था के दौरान लंबाई और वजन में बढ़त जो आमतौर पर यौन परिपक्वता से पहले होती है वो क्या कहलाती हा प्रश्न रिपीट झालेला आहे ओके बघा या ठिकाणी दोन हजार तेवीसच्या टीईटी मधला हा प्रश्न विद्यार्थी मित्र बघा सात जून दोन हजार तेवीस रोजी टीईटीचा जो पेपर होता त्यामधील हा प्रश्न रिपीट झालेला आहे ओके क्या होतीये विकासात्मक प्रक्रिया मासिक धर्म यवन या प्यूर वृद्धि में तेजी ओके वृद्धि में तेजी ऑप्शन नंबर चार या प्रश्नाचं योग्य उत्तर आहे तुम्ही जर आपल्या यापूर्वीचे व्हिडिओज बघितले असतील त्यामध्ये आपण सगळ्या प्रश्न पत्रिका घेतल्या होत्या विद्यार्थी मित्र तर त्यामधीलच प्रश्न या ठिकाणी बसून मिळते की आपल्याला आजच्या पेपरमध्ये हे रिपीट झालेली आहेत ओके चला जर तुम्ही ते बघले असेल तुम्ही चेकआउट करू शकता त्या ठिकाणी जाऊन यानंतर पुढचा प्रश्न बघा विद्यार्थी एक ऐसे वातावरण सीखने के लिए अधिक अभिप्रेरित महसूस करते जो सुनिश्चित करता आहे क्या अपनापन अगदी बरोबर आहे डर नाही अस्वीकृती नसणार सुरक्षा असणार ओके म्हणजे काय या ठिकाणी फक्त एक म्हणजे अपनापन आणि सुरक्षा ओके अपनापन आणि सुरक्षा त्यामुळे ए आणि डी ऑप्शन नंबर एक आपल्या प्रश्नाचं योग्य उत्तर असणार आहे यानंतर पुढील प्रश्न घेऊया पुढचा प्रश्न बघा काय आहे एक शिक्षिका पाठ की समज के अलग अलग स्तर पर विद्यार्थियों को एक समूह के लिए एक पाठ योजना तैयार कर रही है लेव वाय के सिद्धांत के अनुसार इस पाठ योजना को बताते समय शिक्षिका को निम्नलिखित में से किस बात पर विचार करना चाहिए ओके शिक्षिका को सभी विद्यार्थियों को समान स्तर पर चुनौती देनी चाहिए ओके समान स्तर पर चुनौती देनी चाहिए क्या नहीं अलग अलग स्तर पर है ना विद्यार्थी क्या है अलग अलग स्तर पे तो चुनौती समान होनी चाहिए क्या नहीं शिक्षिका को प्रत्येक विद्यार्थी की समझ के वर्तमान स्तर को ध्यान में रखते हुए okay? वर्तमान स्तर को ध्यान में रखते हुए अगले स्तर तक मदद करने मदत लिए उचित सहायता प्रदान करनी चाहिए ओके उचित सहायता जो है वो प्रदान करनी चाहिए त्यामुळे विद्यार्थी चा या ठिकाणी ऑप्शन नंबर दोन हे या प्रश्नाचं योग्य उत्तर असणार आहे ओके ऑप्शन नंबर दोन आपल्या प्रश्नाचं योग्य उत्तर आहे यानंतर पुढचा प्रश्न बघा कक्षा में शिक्षार्थियों कक्षा में शिक्षार्थियों की विविध आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी प्रभावी शिक्षण रणनीति है ओके okay? बगा प्रभावी शिक्षण रणनीति को पूछा गया है ऑप्शन ए विभेदित निर्देश विभेदित निर्देश बी मानीकृत पाठ्यचर्या सी व्यक्तिगत शिक्षा और योजना बगा या ठिकाने का <coughs> एक म्हणजे विभेदित निर्देश हे असायला हवं ओके मानिकृत पाठ्यचर्या आणि व्यक्तिगत शिक्षा योजना B, आहे न आहे खाली विभेदित निर्देश हा माणिकृत पाठ्यचर्या आणि ए और बी ऑप्शन नंबर चार आपल्या प्रश्नाचं योग्य उत्तर असणार आहे यानंतर पुढील प्रश्न बघा पडणे मे प्रवाह की कमी ओके पडणे मे प्रवाह की कमी शब्दों का प्रत्यावर्तन शब्दों का प्रत्यावर्तन अन्य मस्कता की प्रवृत्ति जैसे विशिष्ट लक्षण किसकी पहचान के ओके किसकी पहचान के ये लक्षण है शीलनता स्पेक्ट्रम विकार मनोभ्रंश ध्यान न्यूनता और अति क्रियाशीलता का विकार या फिर पैठन वैफल्यता बेच दिल पढ़ने में है पढ़ने में का है है? पढ़ने में है पठना संदर्भ पढ़ने में पठणासंदर्भात असणार आणि यामध्ये आपल्याला पठण फक्त एका ठिकाणी दिसते पैठण वैकल्यता ऑप्शन नंबर चार आपल्या प्रश्नाचं योग्य उत्तर असणार आहे विद्यार्थी मित्र तुम्ही जर अजूनही आपल्या चॅनलला सब्सक्राइब केलं नसेल तर सर्वांनी चॅनलला सबस्क्राईब करायचं आहे आणि तुम्ही जर टी टी दोन हजार सव्वीस ची तयारी करत असाल तर नक्कीच तुम्ही चॅनलला सबस्क्राईब करायचं आहे कारण की पुढील तयारी तुम्हाला या चॅनलवरती बघायला मिळणार आहे ओके चला यानंतर पुढचा प्रश्न घेऊया पुढील प्रश्न बघा विद्यार्थी मित्र आता परत या ठिकाणी आपल्याला अभिकतनावरती प्रश्न दिखते है कारण प्रश्न दिखते है शिक्षकों को विद्यार्थियों के बीच सहयोग समूह कार्य और अंत क्रिया करने से बचना चाहिए सीखना एक निष्क्रिय प्रक्रिया है जो रटने से और नकल करने के, के माध्यम से बड़ी प्रभावी ढंग से होता है यह गलत है ओके द्वि गलत है और समूह के अंत क्रिया बचना चाहिए क्या नहीं करनी चाहिए यह करनी चाहिए बचना नहीं ये क्या है ये करना चाहिए यामुळे ए आणि आर दोनों ही गलत है ओके दोनों स्टेटमेंट या ठिकाणी चुकी है तो प्रश्न विद्यार्थी कुशलतापूर्वक सार्थक तरीके से तब सीखते हैं जब निपुणता हासिल करने के बजाय असफलता से बचने का ध्यान दिया जाता है नहीं अवधारणा पहले सीखी गई विषय वस्तु से पूरी तरह अलग होती है ये देख नहीं उनकी प्रतिक्रिया ओ और व्यक्ति अनुभव पर ध्यान देना चाहता है उन्हें महत्व दिया जाता है ऑप्शन नंबर तीन या प्रश्ना योग्य से असणार आहे यानंतर पुढचा प्रश्न घेऊया पुढील प्रश्न परत आपल्याला कथन आणि अभिकथन व कारणावरती दिसतोय विद्यार्थी मित्र बघा यावरती आपल्याला शंभर टक्के प्रश्न बघायला मिळाले होते मी तुम्हाला सुरुवातीला सांगितलं होतं की यामध्ये आपल्याला तीस प्लस प्रश्न जे असणार आहेत हे अभिकथन आणि कारण या घटकावरतीच बघायला मिळते यापूर्वीच्या प्रत्येक सेशनमध्ये आपण ते सांगितलेलं आहे आणि त्याच टाइपचे प्रश्न आपल्याला आजच्या पेपरमध्ये बघायला मिळाले पहा या ठिकाणी हालाकी लंबाई और शारीरिक संरचना मुख्य रूप से विरासत मिली जाने वाली विशेषतः है अच्छे पोषण और व्यायाम से भी इनमें फर्क पड़ता है बरोबर आए, ओके है अच्छे पोषण और व्यायाम से जो है शारीरिक संरचना में फर्क पड़ता है अनुवंशिकता और पर्यावरण की परस्पर अंत क्रिया विकास पर प्रभाव डालता है अगली बरोबर है दोनों स्टेटमेंट बरबर है एकदम बरोबर अशी व्याख्या कर दो सही विकल्प को चुनिए ऑप्शन नंबर चार ए और आर दोनों सही और ए आर की सही व्याख्या करता है प्रश्न से योग्य सूत्र है यानंतर पुढचा प्रश्न होगा रूढीवादी शिक्षा के प्रगती शिक्षा की ओर बढने केली आवश्यकता होती है रूढीवादी शिक्षा से प्रगतिशील शिक्षा की तरफ बढने आवश्यकता होती है एकीकृत पाठ्यक्रम के स्थान पर पाठ्यक्रमिकृत पाठ्यक्रम का पालन नहीं प्रदर्शन उन्मुख लक्ष्य के स्थान पर दक्षता उन्मुख बनना हे या प्रश्नाचं योग्यच उत्तर असणार आहे ऑप्शन नंबर दोन आपल्या प्रश्नाचं योग्यच उत्तर आहे यानंतर पुढचा प्रश्न होगा वॉट इज द रोल ऑफ Okay? समकक्षियों का okay? सामाजिकीकरण okay? बहुत कम प्रभाव पड़ता है नहीं ज्यादा पड़ता है समकक्षी बच्चे सामाजिकरण की प्राथमिक संस्था है नहीं समकक्षी बच्चे नहीं है बचपन की तुलना में किशोरावस्था के दौरान समकक्षियों का समाजीकरण पर अधिक प्रभाव पड़ता है ए बिल्कुल बराबर है ओके हे या प्रश्नाचं अगदी योग्यस उत्तर असणार आहे पहा बचपन की तुलना में किशोरावस्था के दौरान समकक्षियों के समाजीकरण पर अधिक प्रभाव पड़ता है हे या प्रश्नाचं योग्यस उत्तर आहे यानंतर पुढील प्रश्न घेऊया पुढचा प्रश्न बघा सीखने के लिए संरचनावादी उपगाम के अनुसार सीखना तब सुगम होता है जब विषय वस्तु गे? जब विषय वस्तु पृथक और ओके पृथक और केंद्रित होता है शिक्षा शास्त्र शिक्षक केंद्रित और सांस्कृतिक रूप से पृथक होता है कार्य असंगत और अव्यवस्थित होते हैं गतिविधियों पर परस्पर संवादात्मक और सहयोगी होते हैं ओके गतिविधियों पर, परस्पर और संवादात्मक होते काय असणार आहे या प्रश्नाचं उत्तर ऑप्शन नंबर चार पर संवादात्मक और परस्पर होते हे आपल्या हे प्रश्नाचं योग्य उत्तर असणार आहे ओके चला क्लिअर आहे सर्वांना बघा त्यानंतर पुढील प्रश्न बघूया पुढचा प्रश्न बघा विद्यार्थी मित्र काय लेव वायगोस्की के विचारोका का ओके लेव वायगोस्की के विचारोका का पालन करते हुए एक शिक्षक ने उन छात्रों को सुझाव और संकेत देने का फैसला किया जो किस समस्या पर अटके हुए थे और उन्हें उस समस्या को फिर से हल करने का प्रयास करने का मौका दिया गया करके शिक्षक डैश डैश, डैश अवधारणा का अभ्यास करते हैं ओके सामूहिक एकालाप कार्यात्मक स्थिरता आलंबन और आत्मसातीकरण ऑप्शन तो नंबर दो तीन आलंबन है या प्रश्ना चाह योग्य उत्तर है यहां पर पूछा प्रश्न जिन पियाजे के अनुसार जब बच्चे निगमन के बारे में सोचकर और उन्हें अपने दिमाग में परीक्षण करके करन करने और मानसिक परीक्षण का प्रयत्न को संलग्न होने में सक्षम होने में बिंदु तहत तक पहुंच जाते हैं तो किस अवस्था में होते हैं पूर्व संक्रियात्मक अवस्था पूर्व संक्रियात्मक अवस्था मूर्त संक्रियात्मक अवस्था संवेदी चालक अवस्था या फिर औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था तो ऑप्शन नंबर तीन औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था हे या प्रश्नाचं योग्य असं उत्तर असणार आहे बघा विद्यार्थी मित्रो अशा पद्धतीने आपण आजचा जो सी टी पेपर होता तर आजच्या या पेपर मधील आपण मानसशास्त्री या विषयाचे जे काही प्रश्न होते त्याची योग्य अशी उत्तरे आपण तपासलेली आहेत ओके बघा व्हिडिओ आवडल्यास सर्वांनी व्हिडिओला लाईक ला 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 करायचं आहे आणि जर तुम्ही अजूनही आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब केलं नसेल तर चॅनलला सबस्क्राईब करायचं आहे ओके चला मित्रांनो आजच्या या व्हिडिओमध्ये एवढंच भेटूयात पुढच्या व्हिडिओमध्ये थँक्यू सो मच